लंबा सांस लेके चलिए। इसको अप डाउन कीजिए, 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 उठाइए, हाँ अप डाउन, हाँ कीजिए, कीजिए, लंबा सांस लेके छोड़िए, आराम से। ये एक फूटा है, छोड़िए। अभी दूसरा पैर को उठाइए और एक बार कीजिए, ये वाला पैर कीजिए, कीजिए और उठेगा, छोड़िए, ये वाला पैर कीजिए, ठीक है, नीचे रखिएगा और एक बार, छोड़िए और एक बार, और एक बार। ये सेट हो रहा है ना, ये सब जाम हो गया था। ऐसे रखिए, लंबा सांस लेके छोड़िए, तो पूरा लूज छोड़िए, ढीला सांस लेके छोड़िए, हाँ वाह, ऐसे पूरा लूज छोड़िए, बॉडी ढीला छोड़ दीजिए, सांस लेके छोड़िए, जोर से सांस लेके छोड़िए, वाह, चलिए। ये देखिए पहले से बहुत क्लियर हो गया। पहले क्या हो रहा था, पहले दिन ये पेशर दबाने से ये पूरा उठ रहा था, हाँ वहाँ पर दर्द हो रहा है। ये जो अभी फ्री हुआ है, ये देखिए टच हो रहा है, 2 उंगली है अभी, ठीक है, और ये भी छोड़ नहीं रहा है, ये पूरा फ्री हुआ है। लूज छोड़िए, ये अभी थोड़ा जाम है, ये देखिए कितना है, कितना, ये जा नहीं रहा है ना, ये यहाँ पर टच होगा, मतलब 4 उंगली का गैप रह गया, देखिए नहीं जा रहा है। लंबा सांस लेके छोड़िए और एक बार लूज छोड़िए, लंबा सांस लेके छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, जोर से सांस लेके छोड़िए। अभी पहले से थोड़ा आराम मिल रहा है अभी, और ये थोड़ा पहले से थोड़ा कम है अभी, सीढ़ी में राइट साइड में ज़्यादा प्रॉब्लम है ना, अब ये भी अभी यहाँ से दर्द कर रहा है, ये यहाँ फिर भी करने से थोड़ा सा पहले से थोड़ा आराम है।